का टॉपिक है अपना ट्रांसफॉर्मर आवाज क्यों करता है। ट्रांसफॉर्मर से हमिंग साउंड क्यों आती है, क्या कारण हो सकता है, क्या वजह हो सकती है कि ट्रांसफॉर्मर आवाज करता है। इस वीडियो के माध्यम से बिल्कुल आसान और सरल भाषा में स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रमन लाल। इंजीनियरिंग यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। ट्रांसफॉर्मर आवाज क्यों करता है, ट्रांसफॉर्मर से हमिंग साउंड क्यों आती है। ट्रांसफॉर्मर की जो कोर होती है वह कोर सिलिकॉन स्टील की बनी छोटी छोटी पत्तियों को जोड़कर बनाई जाती है और ट्रांसफॉर्मर की कोर को माइल्ड स्टील की बनी होल्डिंग फ्रेम से कस कर रखा जाता है। उस कोर के ऊपर ट्रांसफॉर्मर की दो इंसुलेशन वाइंडिंग की जाती है। नंबर 1 प्राइमरी वाइंडिंग, नंबर 2 सेकेंडरी वाइंडिंग। जब प्राइमरी वाइंडिंग को ऐसी सप्लाई दी जाती है तो प्राइमरी वाइंडिंग के आसपास चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न होते हैं और सिलिकॉन स्टील की बनी कोर के माध्यम से सेकेंडरी वाइंडिंग में वोल्टेज प्रोड्यूस होते हैं। जब प्राइमरी वाइंडिंग को ऐसी सप्लाई दी जाती है तो प्राइमरी वाइंडिंग के आसपास चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न होते हैं और सिलिकॉन स्टील की बनी कोर में कुछ ही मात्रा में थोड़ा बहुत गैप होता है, जिस वजह से चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न होने के कारण ट्रांसफॉर्मर की कोर वाइब्रेशन करती है। ट्रांसफॉर्मर की कोर वाइब्रेशन करती है तो ट्रांसफॉर्मर आवाज करता है। अगर ट्रांसफॉर्मर की कोर में ज़्यादा गैप होता है तो ट्रांसफॉर्मर की कोर ज़्यादा वाइब्रेशन करती है और ट्रांसफॉर्मर की कोर में कम गैप होता है तो ट्रांसफॉर्मर की कोर कम वाइब्रेशन करती है। तो ट्रांसफॉर्मर की कोर चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न होने के कारण वाइब्रेशन करती है, उसी वजह से ट्रांसफॉर्मर आवाज करता है, उसी वजह से ट्रांसफॉर्मर से हमिंग साउंड आती है। तो आपको इस वीडियो के माध्यम से बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि ट्रांसफॉर्मर आवाज क्यों करता है, ट्रांसफॉर्मर से हमिंग साउंड क्यों आती है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्त को भी शेयर करें। फिर मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।